एक रात फरीज से आवाज आई, चड़क चुंप चुंप। मामा बोले, ये कौन है? जब फरीज खुला तो अंदर था एक भूत और उसके मुंह में था पिज्जा का टुकड़ा। भूत बोला, मुझे भूख लगी थी मामा। मामा बोले, भूख लगी थी तो नाक क्यों नहीं किया? अब भूत हर दफा खाने पर आता है, लेकिन अपनी प्लेट के साथ। ऐसी मजेदार और मिजाहिया कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें उरैब फन एकेडमी।